सो गाइस, आज मैं आया हूँ समुद्र की गहराई नापने के लिए अपने दोस्तों के साथ में। रुको चलो मैं शुरू से आप लोग को बताता हूँ। तो हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? समंदर में स्विमिंग करके और समंदर में बोट चला के बहुत ज्यादा दिन हो गया। आज बहुत मन कर रहा था तो मैं अपने दोस्तों के साथ निकल जाता हूँ थोड़ा मौज मस्ती करने के लिए। सबसे पहले आके हम लोगों ने बोट लेने के लिए साइन किया, क्योंकि साइन तो बहुत जरूरी है यहाँ पे। साइन करने के बाद हम लोग को बोट मिल जाता है छोटा वाला। लेकिन एक प्रॉब्लम आ गई, बोट तो मिला दो, एक बोट पे 2 ही आदमी बैठ सकते हैं और हम लोग थे 6 आदमी, तो प्रॉब्लम तो बड़ी हो गई हम लोग के लिए। आप लोग देख लो, इसी बोट से हम लोग जाने। तो हम लोगों ने प्लान बनाया बारी बारी जाने का, तो मुझे भी रुकना पड़ा इधर ही। सो गाइस, आप लोग देख सकते हैं कितना खूबसूरत नजारा है और हम लोग को कितना अच्छा फील होता होगा समंदर में बोट चला के। तो दोस्तों, मुझे लग रहा है अभी मेरी बारी नहीं आ पाएगी, क्योंकि ये लोग तो अभी यहाँ से जा रहे हैं। मुझे लग रहा है नेक्स्ट वीडियो में मेरी बारी आएगी। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कमेंट फॉलो एंड सब्सक्राइब जरूर करें, और हाँ, फॉलो जरूर कर लेना।